Hello everyone, welcome to Umar Radiology. My name is Umar Mahmood. I am a student of BSc Radiology First. आज की वीडियो में हम एक टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो रेडियोग्राफर उसको भी पता होना चाहिए और जो पेशेंट होता है उसको भी पता होना चाहिए। हम बात करने वाले हैं एमआरआई मशीन में इतनी लोड आवाज क्यों सुनाई देती है, क्योंकि एमआरआई एक स्ट्रॉन्ग बेसिक मैग्नेटिक फील्ड पर काम करता है। इसमें क्या होता है, ग्रेडिएटेड कॉइल्स यूज्ड होते हैं। जब हमारा स्कैन चलता है या जब स्कैन किया जाता है, इसमें जो ग्रेडिएटेड कॉइल्स होते हैं ये फास्ट ऑन और ऑफ होते रहते हैं और इससे क्या होता है, वाइब्रेशन सुनाई देती है। इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से हमें एक आवाज सुनाई देती है जैसे ठक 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 या नॉकिंग लोड साउंड। इसमें हमेशा पेशेंट हमारा जो होता है वो डर जाता है, नर्वस हो जाता है। इसमें हम पेशेंट को क्या करता है, एक टेबल होता है जिसपे पेशेंट को सुलाया जाता है आराम से और उसको एमआरआई मशीन में स्लाइड किया जाता है। स्कैन के दौरान हम पेशेंट को हेडफोन लगाते हैं या ईयरफोन्स लगाते हैं, जिसकी वजह से पेशेंट को जो लोड ये साउंड आती है वो सुनाई ना दे, उसको घबराहट ना हो। इसमें पेशेंट को डरना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारा जो एमआरआई मशीन होता है वो टनल जैसा शेप का होता है। उसके अंदर पेशेंट को लगाया जाता है तब तक उसका स्कैन ना हो। ये 25 to 30 मिनट्स आपके स्कैन को ले सकता है और पेशेंट को इसमें स्टिल रहना है और लोड से जो हमारे साउंड आता है उससे बिल्कुल नहीं डरना है। तो इसमें आपको स्टेबल रखा जाता है, कोई इसमें मारा आपको नहीं जाता है। ये था हमारा आज एक छोटा सा सेशन जिसमें हमने बात की एमआरआई में आवाज हमें क्यों सुनाई देती है और किन वजह से सुनाई देती है। तो अगर आपको हमारा वीडियो आज का अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो आईडी को फॉलो करना ना भूलें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।